जय श्री राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम रूप अरु सिय छवि देखे, नर नारी न परिहरि निमेष। सोच ही सकल कहत सकुचाही, विधि सन विनय करहि मन माही। हर विधि वेगी जनक जड़ताई, मति हमार असी देहि सुहाई। बिनु विचार पनु तजि नर नाहु, सिय राम कर करे बिबाहु। जगु भल कहहि भाव सब काहू, अटकीने अंतहुर दाहु। एहि लालसा मगन सब लोगु, बरु सांवरो जानकी जोगु। तब बंदी जन जनक बुलाए, बिरदावली कहत चली आए। कह न पुजाई कहु पन मोरा, चले भाट ही हर सुना थोरा। बोले बंदी बचन बर सुनऊ सकल महिपाल, पन विदेह कर कहि हम भुजा उठाई विशाल। श्री रामचंद्र जी का रूप और सीता जी की छवि देखकर स्त्री पुरुषों ने पलक मारना छोड़ दिया। सभी अपने मन में सकुचाते हैं, पर कहते सकुचाते हैं। मन ही मन वे विधाता से विनय करते हैं, हे विधाता, जनक की मूर्ता को शीघ्र हर लीजिए और हमारी ही ऐसी सुंदर बुद्धि उन्हें दीजिए, जिससे बिना किसी विचार के राजा अपना प्रण छोड़कर सीता जी का विवाह राम जी से कर दें। संसार उन्हें भला कहेगा, क्योंकि यह बात सब किसी को अच्छी लगती है। हट करने से अंत में हृदय ही जलेगा। सब लोग इसी लालसा में मग्न हो रहे हैं कि जानकी के योग्य वर तो यह सांवला ही है। तब राजा जनक ने बंदी जनों को बुलाया। वे बिरुदावली वंश की कीर्ति गाते हुए चले आए। राजा ने कहा, जाकर मेरा प्रण सबसे कहो। भाट चले, उनके हृदय में कम आनंद न था। भाटों ने श्रेष्ठ वचन कहा, हे पृथ्वी की पालना करने वाले सब राजागण, सुनिए, हम अपनी भुजा उठाकर जनक जी का विशाल प्रण कहते हैं। नभ भुज बलु विदु शिव धनु राहु, गरु कठोर विदित सब काहू। रावनु बानु महाभट भारे, देखी सरासन गवई से धारे। सोई पुरारी को दंडु कठोरा, राज समाज आज जोई तोरा। त्रिभुवन जय समेत वैदेही, विनय विचार बरई हटते ही। सुनिपन सकल भूप अभिलाषे, भटमानी अतिशय मन माखे। परिकर बांधी उठे अकुलाए, चले इष्ट देवन सिर नाई। नम तम की तकी शिव धनु धरई, उठई न कोटि भांति बलु करही। जिनके कछु विचार मन माही, चाप समीप महीप न जाई। तम की धरई धनु मूड नृप, उठई न चलई लजाई। मनऊ पाई भट बाहुबलु, अधिक अधिक गरुआई। राजाओं की भुजाओं का बल चंद्रमा है, शिवजी का धनुष राहु है। वह भारी है, कठोर है, यह सबको विदित है। बड़े भारी योद्धा रावण और बाणासुर भी इस धनुष को देखकर गांव से चलते बने। उसी शिव जी के कठोर धनुष को आज इस राज समाज में जो भी तोड़ेगा, तीनों लोगों की विजय के साथ ही उसको जानकी जी बिना किसी विचार के हठ पूर्वक वरण करेंगी। प्रण सुनकर सब राजा ललचा उठे। जो वीरता के अभिमानी थे, वे मन में बहुत ही तमतमाए, कमर कसकर अकुलाकर उठे, अपने इष्ट देव को सिर नवाकर चले। वे बड़े ताव से शिवजी के धनुष की ओर देखते हैं और फिर निगाह जमाकर उसे पकड़ते हैं। करोड़ों भांति से जोर लगाते हैं, पर वह उठता ही नहीं। जिन राजाओं के मन में कुछ विवेक है, वे धनुष के पास ही नहीं जाते। वे मूर्ख राजा किटकिटाकर धनुष को पकड़ते हैं, परंतु जब नहीं उठता तो लजाकर चले जाते हैं। मानो वीरों की भुजाओं का बल पाकर वह धनुष अधिक अधिक भारी होता जाता है।
भूप सहस दसे कही बारा, लगे उठावन टरई न टारा। डगई न शंभु सरासनु कैसे, कामी वचन सति मनु जैसे। समनप भय जोग उपहासी, जैसे बिनु विराग सन्यासी। कीरति विजय वीरता भारी, चले चाप कर बरबस हारी। श्रीहत भय हारि ही राजा, बैठे निज निज जाय समाजा। नपन बिलो की जनक अकुलाने, बोले बचन रोष जनुसाने। दीप दीप के भूपति नाना, आए सुनी हम जो पन उठाना। देव धनुज धरि मनुज शरीरा, विपुल वीर आए रणधीरा। कुंवरी मनोहर विजय बड़ी, कीरति अति कमनीय। पावनिहार बिरंचि जनु, रचौ न धनु दमनीय। तब 10,000 राजा एक ही बार धनुष को उठाने लगे, तो भी वह उनके टाले नहीं टलता। शिव जी का वह धनुष कैसे नहीं दिखता था, जैसे कामी पुरुष के वचनों से सती का मन चलायमान नहीं होता। जब सभी राजा उपहास के योग्य हो गए, जैसे वैराग्य के बिना सन्यासी उपहास के योग्य हो जाता है। कीर्ति विजय बड़ी वीरता, इन सबको वे धनुष के हाथों बरबस हार कर चले गए। राजा लोग हृदय से हारकर श्रीहीन हो गए और अपने अपने समाज में जा बैठे। राजाओं को देखकर जनक अकुला उठे और ऐसे वचन बोले जो मानो क्रोध में सने थे। मैंने जो प्रण ठाना था उसे सुनकर द्वीप द्वीप के अनेकों राजा आए। देवता और दैत्य भी मनुष्य का शरीर धारण करके आए, तथा और भी बहुत से रणधीर वीर आए हैं। परंतु धनुष को तोड़कर मनोहर कन्या, बड़ी विजय और अत्यंत सुंदर कीर्ति को पाने वाला मानो ब्रह्मा ने किसी को रचा ही नहीं। कहु काहि यह लाभु न भावा, काहु न शंकर चाप चढ़ावा। रहु चढ़ाउब तोरब भाई, तिलु भरी भूमि न सके छुड़ाई। अब जन को माखे भट मानी, वीर विहीन मही मैं जानी। तजहु आस निज निज गृह जाऊ, लिखा न विधि वैदेही विबाहु। सुकृत जाई जो पनु परिहरऊ, कुंवरी कुंवारी रहऊ का करऊ। जो जनते बिनु भट भुवि आई, तो पनु करी होतउ न हसाई। जनक बचन सुनि सब नर नारी, देखी जानकी भय दुखारी। माखे लखनु कुटिल भई भोए, रदपट फरकत नयन रिसोए। कही न सकत रघुवीर डर, लगे बचन जनुबान। नाई राम पद कमल सिरु, बोले गिरा प्रमाण। कहिए यह लाभ किसको अच्छा नहीं लगता, परंतु किसी ने भी शंकर जी का धनुष नहीं चढ़ाया। अरे भाई, चढ़ाना और तोड़ना तो दूर रहा, कोई तिल भर भूमि भी छुड़ा न सका। अब कोई वीरता अभिमानी नाराज ना हो। मैंने जान लिया है कि पृथ्वी वीरों से खाली हो चुकी है। अब आशा छोड़कर अपने अपने घर जाओ। ब्रह्मा ने सीता जी का विवाह लिखा ही नहीं। यदि प्रण छोड़ता हूँ तो पुण्य जाता है, इसलिए क्या करूं, कन्या कुंवारी ही रहे। यदि मैं जानता कि पृथ्वी वीरों से शून्य है तो प्रण करके उपहास का पात्र ना बनता। जनक के वचन सुनकर सभी स्त्री पुरुष जानकी जी की ओर देखकर दुखी हुए, परंतु लक्ष्मण जी तमतमा उठे। उनकी भौहें टेढ़ी हो गई और होठ फड़कने लगे, नेत्र क्रोध से लाल हो गए। श्री रघुवीर के डर से कुछ कह तो नहीं सकते, पर जनक जी के वचन उन्हें बाण से लगे। जब न रह सके तब श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों में सिर नवाकर वे यथार्थ वचन बोले। रघुवंशी ने महु जह को होई, तेई समाज अस कहि न कोई। कई जनक जसी अनुचित बानी, विद्यमान रघुकुल मनि जानी। सुनहु भानुकुल पंकज भानु, कहो सुभाव न कछु अभिमानु। जो तुम्हारी अनुशासन पावो, कदुक कंदुक इव ब्रह्मांड उठाओ। काचे घट जिम डारो फोरी, सकौ मेरु मूलक जिम तोरी। तब प्रताप महिमा भगवाना, को बापुरो
पिनाक पुराना। नाथ जान यस आयस हो, कौतुक करो बिलो किए सो। कमल नाल जिमि चाप चढ़ावो, जो जन सत प्रमाण ले धावो। तोरो छत्रक दंड जिमि तव प्रताप बलनाथ, जो न करो प्रभु पद शपथ, करन धरो धनुभात। रघुवंशियों में कोई भी जहां होता है, उस समाज में ऐसे वचन कोई नहीं कहता जैसे अनुचित वचन श्री राम जी की उपस्थित जानते हुए जनक जी ने कहे हैं। हे सूर्य कुल रूपी कमल के सूर्य सुनिए, मैं स्वभाव से कहता हूँ, कुछ अभिमान करके नहीं। यदि आपकी आज्ञा पाऊं तो मैं ब्रह्मांड को गेंद की तरह उठा लूं, उसे कच्चे घड़े की तरह फोड़ डालूं, पर्वत को मूली की तरह तोड़ सकता हूँ। हे भगवान, आपके प्रताप की महिमा से यह बेचारा पुराना धनुष तो कौन चीज है। ऐसा जानकर हे नाथ, आज्ञा हो तो कुछ खेल करूं, उसे भी देखिए। धनुष को कमल की डंडी की तरह चढ़ाकर उसे 100 योजन तक दौड़ा लिए चला जाऊं। हे नाथ, आपके प्रताप के बल से धनुष को बरसाती छत्ते की तरह तोड़ दूं। यदि ऐसा न करूं तो प्रभु के चरणों की शपथ है कि फिर मैं धनुष और तरकस को कभी हाथ में न लूंगा। लखन सकोप बचन जे बोले, डगमगानि बहि दिग्गज डोले। सकल लोक सब भूप डराने, सियहि हर्षु जनक सकुचाने। गुरु रघुपति सब मुनि मन माही, मुदित भये पुनि पुनि पुलकाही। सयनहि रघुपति लखनु निवारे, प्रेम समित निकट बैठारे। विश्वामित्र समय शुभ जानी, बोले अति सने महबानी। उठऊ राम भंजऊ भव चापा, मेटऊ तात जनक परितापा। सुनि गुरु बचन चरण सिरुनावा, हर्षु विषाद न कछुर आवा। ठाड़ी भय उठी सहज सुभाए, ठवनि जुभा मृग राजु लजाए। उदित उदय गिरि मंच पर, रघुबर बाल पतंग। बिकसे संत सरोज सब, हर्षे लोचन भृंग। जो ही लक्ष्मण जी क्रोध भरे वचन बोले कि पृथ्वी डगमगा उठी और दिशाओं के हाथी कांप गए। सभी लोग, सब राजा डर गए। सीता जी के हृदय में हर्ष हुआ और जनक जी सकुचा गए। गुरु विश्वामित्र, श्री रघुनाथ जी और सब मुनि मन में प्रसन्न हुए और बार बार पुलकित होने लगे। श्री रामचंद्र जी ने इशारे से लक्ष्मण जी को मना किया और प्रेम सहित अपने पास बैठा लिया। विश्वामित्र शुभ समय जानकर अत्यंत प्रेम भरी वाणी बोले, हे राम उठो, शिव जी का धनुष तोड़ो और हे तात जनक का संताप मिटाओ। गुरु के वचन सुनकर श्री राम जी के चरणों में सिर नवाकर उनके मन में न हर्ष हुआ न विषाद, और वे अपनी खड़े होने की शान से जवान सिंह को भी लजाते हुए सहज स्वभाव से ही उठ खड़े हुए। मंच रूपी उद्याचल पर रघुनाथ जी बाल सूर्य के उदय होते ही सब संत रूपी कमल खिल उठे और नेत्र रूपी भौरे हर्षित हो गए। नपन केरी आशा निसिनासी, वचन नखत अवलीन प्रकाशी। मानी महीप कुमुद सकुचाने, कपटी भूप उलूक लुकाने। भय विशोक कोक मुनि देवा, बरसई सुमन जना वही सेवा। गुरुपद बंदी सहित अनुरागा, राम मुनिन सन आय सुमागा। सहजई चले सकल जग स्वामी, मत्त मंजुबर कुंजर गामी। चलत राम सर सब पुर नर नारी, पुलक पूरी तन भय सुखारी। बंदी पितर सुर सुकृत संभारे, जो कछु पुण्य प्रभाव हमारे। तो शिव धनु सुम्रकार मृणाल की नाई, तोरऊ राम गणेश गुसाई। रामई प्रेम समेत लखू, सखिन समीप बुलाए। सीता मातु स्नेह बस, वचन करई बिलखाई। राजाओं की आशा रूपी रात्रि नष्ट हो गई। उनके वचन रूपी तारों के समूह का चमकना बंद हो गया। वे सब मौन हो गए। मुनि और देवता रूपी चकवे शोक रहित हो गए। वे फूल बरसाकर अपनी सेवा प्रकट कर रहे हैं। प्रेम सहित गुरु के चरणों की वंदना करके श्री रामचंद्र जी ने मुनियों से
आज्ञा मांगी। समस्त जगत के स्वामी श्री राम जी सुंदर मत वाले श्रेष्ठ हाथी की सी चाल से स्वाभाविक ही चले। श्री रामचंद्र जी के चलते ही नगर भर के सब स्त्री पुरुष सुखी हो गए और उनके शरीर रोमांच से भर गए। उन्होंने पितृ और देवताओं की वंदना करके अपने पुण्यों को स्मरण किया। यदि हमारे पुण्यों का कुछ भी प्रभाव हो तो हे गणेश गोसाई, रामचंद्र जी शिव जी के धनुष को कमल की डंडी की भांति तोड़ डालें। श्री रामचंद्र जी को वात्सल्य प्रेम के साथ देखकर और सखियों को समीप बुलाकर सीता जी की माता स्नेहवश बिलख कर बिलाप करती हुई सी ये वचन बोली। सखी सबको तुक देख निहारे, जय कहावत ही तू हमारे। को न बुझाई कहि गुर पाई, ए बालक असी हट भली नाही। रावण बाण छुहा नहीं चापा, हारे सकल भूप करि दापा। सो धनुराज कुंवर कर देही, बाल मराल की मंदर लेही। भूप सयानप सकल सियानी, सखी विधि गति कछु जात न जानी। बोली चतुर सखी मृदु बानी, तेजवंत लघु गनई नरानी। कह कुंभज कै सिंधु अपारा, सोशौ सुजसु सकल संसारा। रवि मंडल देखत लघु लागा, उदयता सुति भुवन तम भागा। मंत्र परम लघु जासु बस, विधि हरिहर सुर सर्व। महामत्त गजराज कहो, बस कर अंकुश खर्ब। हे सखी, ये जो हमारे हितु कहलाते हैं वे ही सब तमाशा देखने वाले हैं। कोई भी गुरु विश्वामित्र जी को समझा कर नहीं कहता कि ये राम जी बालक हैं, इनके लिए ऐसा हठ अच्छा नहीं। जो धनुष रावण और बाण जैसे जगत विजयी वीरों के हिलाए न हिल सका, उसे तोड़ने के लिए मुनि विश्वामित्र जी का राम जी को आज्ञा देना और राम जी का उसे तोड़ने के लिए चल देना, ये हट सा जान पड़ता है। रावण और बाणासुर ने जिस धनुष को छुआ तक नहीं, सब राजा घमंड करके हार गए, वही धनुष इस सुकुमार राजकुमार के हाथों दे रहे हैं। और तो समझदार कहे न या नहीं, राजा तो बड़े समझदार और ज्ञानी हैं, उन्हें तो गुरु को समझाने की चेष्टा करनी चाहिए। राजा भी सारा सयानापन समाप्त कर चुके हैं। हे सखी, विधाता की गति कुछ जानने में नहीं आती। सखी कोमल वाणी से बोली, हे रानी, तेजवान को देखने में छोटा होने पर भी छोटा नहीं गिनना चाहिए। कहाँ घड़े से उत्पन्न होने वाले छोटे से मुनि अगस्त्य और कहाँ अपार समुद्र, किंतु उन्होंने उसे सोख लिया जिसका सुयश सारे संसार में छाया हुआ है। सूर्यमंडल देखने में छोटा लगता है, पर उसके उदय होते ही तीनों लोकों का अंधकार भाग जाता है। जिसके वश में ब्रह्मा विष्णु शिव और सभी देवता है, वह मंत्र अत्यंत छोटा है। महान मत वाले गजराज को छोटा सा अंकुश ही वश में कर लेता है। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु सुदशरथ अजर बिहारी। जय श्री राम।